हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम आए फिर से कैंपिंग पे। तो आज हमारी कैंपिंग साइट कुछ इस तरह की है। अभी आज हमारी कैंपिंग साइट कुछ इस तरह की है। देखिए आप देख सकते हैं भाई, और भाई आ रहे हैं। हम तब तक क्या करेंगे, तो चलिए। Sailoring ain't got no trailer for sailoring. Give man of me, I know me. Give the road trailer for sailoring. गाइस यहाँ पे अभी अदनान भाई और शाहिद भाई आ गए हैं। देखिए अभी हम टेंट देंगे तो उसके बाद आपसे मिलते हैं। तो गाइस हमने यहाँ पे कैंपिंग साइट यहाँ पे एकदम चेंज कर दिया। शाहिद भाई आपको एकदम कैंपिंग साइट दिखाओ। और अभी हम टेंट के लिए तैयारी कर रहे हैं। देख सकते हैं हमने चाय यहाँ पे बनानी स्टार्ट कर रखी है। देखिए चूल्हा भी हमने बना रखा है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे शाहिद भाई चाय बना रखे हैं। देखिए आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। अभी हम चाय पियेंगे फिर उसको Ain't got no cigarettes, but trailer for sailoring. चाय बनाने के बाद तो गाइस यहाँ पे हमारी चाय बन रही है, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे तो गाइस ये हमारी चाय है, आप देख सकते हैं। हमारी चाय यहाँ पे तैयार हो गई है। अब हम रोटी यहाँ पे पकाएंगे, तो चलिए आपको मिलते हैं। तो गाइस अभी हम यहाँ पे रोटी तैयार करेंगे, तो चलिए आपको मिलते हैं रोटी बनाने के बाद। तो चलिए गाइस यहाँ पे हमारी रोटी तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं। तो अभी एक दो तैयार करनी है। तो गाइस अभी एक दो यहाँ पे तैयार करनी है, उसके बाद आपसे मिलते हैं। देखिए यहाँ पे अदना भाई है, रोटी बना रहे हैं अदना भाई। चलिए आपको मिलते हैं। और यहाँ पे शहरान भाई यहाँ पे ये लकड़ियाँ जमा कर रहे हैं। यहाँ पे हमारी ये रोटियाँ यहाँ पे तैयार हो रही है, तो मिलते हैं आप। तो गाइस अभी हम चाय पीते हैं, उसके बाद हम हलवा बनाएंगे, तो आपसे मिलते हैं। गाइस यहाँ पे अदना भाई और सर हमारी चाय पी रहे हैं। तो हमने तो चाय पी है और रेस्ट भी किया 10-12 मिनट। तो अभी हम हलवा बनाएंगे। देखिए अभी शायद भी इसमें घी डाल रहे हैं भाई जी। तो गाइस यहाँ पे हमारा घी आ गया है। देखिए अभी हम इसमें सूजी डालेंगे, तो चलिए मिलते हैं आपसे। तो गाइस अभी हम इसमें सूजी डालेंगे। देखिए शायद भाई इसमें सूजी डालेंगे। देखिए शाहिद भाई अब सारा डालेंगे, हम सूजी डालेंगे। तो चलिए आपसे मिलते हैं। हलवा तैयार हो रहा है। देखिए इसमें हमने सब नारियल वारियल सब डाला है, चीनी भी डाली। तो अब इसको तैयार होने देते हैं, आपसे फिर मिलते हैं। यहाँ पे अपने हलवा रखा है, चाय भी पी, रोटी भी खाई। तो इस व्लॉग को एंड करते हैं, तो मिलते हैं आपको दूसरे व्लॉग में। लाइक और सब्सक्राइब करना। तो चलिए।